अगर आपकी सैमसंग टॉप लोड वॉशिंग मशीन में कुछ इस प्रकार साउंड करती है तो डोंट वेरी, अभी उसको लाइव फिक्स करके देते हैं। तो ये देख सकते हैं, ये सैमसंग का टॉप लोड वॉशिंग मशीन साउंड की प्रॉब्लम है। कस्टमर ने जो बताया है साउंड आ रहा है, आप देख सकते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले इसके बैक पैनल को रिमूव करते हैं। जो ऊपर का टॉप पैनल होता है उसको हम रिमूव करते हैं। फिर इसमें 220 230 सप्लाई चेक करते हैं। चेक करने पर 220 200 सप्लाई बिल्कुल दिखा रहा है। फिर हम इसको स्टॉप करते हैं, यानी कि स्टॉप वाला बटन दबाते हैं और सप्लाई हमारे जाना चाहिए। यहाँ पर ये देख सकते हैं मीटर में मैंने स्टॉप बटन दबाया और मेरा सप्लाई चला गया। इससे हमें ये पता चला हमारा पीसीबी ओके है, कंटिन्यू सप्लाई नहीं दे रहा है। कभी कभी ऐसा रहता है जब वॉल साउंड करता है तो पीसीबी भी खराब होता है। पीसीबी खराब होता है क्योंकि उसमें वोल्टेज वगैरह की फ्लैक्चुएशन से हो जाता है खराब। ये देख सकते हैं मैंने इसमें न्यू वॉल को अटैच किया है और इसमें हमारे केस में तो वॉल ही खराब था क्योंकि स्टॉप करने पर सप्लाई जा रहा था मीटर के अंदर से। मैंने न्यू वॉल को इसमें अटैच किया। अब मैं मशीन को आपको चला के दिखाता हूँ। बिल्कुल फर्स्ट क्लास, नो साउंड वगैरह कुछ भी नहीं करेगी, ये देख सकते हैं आप। और जब आपकी मशीन में साउंड आए तो सिंपल आप स्टॉप करके देख लें। जब स्टॉप पे साउंड चला जाता है तो आपको समझ आ जाएगा मेरा इनलेट में ही खराब है, मुझे इनलेट ही चेंज करना चाहिए। देखिए मशीन घूमने लगा लेफ्ट राइट, हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई इसके अंदर। अभी इनलेट पानी लेना चालू करेगा, ये देख सकते हैं इनलेट पानी लेना चालू करा। तो इस तरीके का कंटेंट देखने के लिए रिपेयर सिटी को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं